हेलो दोस्तों, तो आज हमारे पास ये एक्टिवा न्यू मॉडल आई है और इसमें क्लच बार बार इसका स्लिप मार रहा था, लोड नहीं ले रही थी और इंजन में से काफ़ी आवाज़ आ रही थी, इसमें से गड़गड़ की आवाज़ आ रही थी गोलियों की। तो हमने खोला तो इसमें काफ़ी सारी डस्ट निकली है और मोबिल बिखरा हुआ निकला, इसमें काफ़ी धुलाई करी। फिर अभी नया सामान लाए ओरिजिनल बिल्कुल जाके। ये क्लच है भाई, ये क्लच की बेल्ट है और ये क्लच है गोली लगाई है हमने ओरिजिनल ला रहे, इसमें ग्रीस लगाया ताकि इसमें आवाज़ नहीं करेगी गोलियाँ, बिल्कुल भी साफ, बिल्कुल साउंड बिल्कुल बढ़िया निकले साउंड बनकर। तो हम इसे गोली लगा कर हमें फिट कर लेते हैं इसे। ये इसका कवर है, कवर होने के बाद सही तरह कवर लगा लेते हैं इसमें। और इसका एक ये बुश आता है, ये बुश लगा लेते हैं, बुश चलता है एकदम फ्री बिल्कुल। काफ़ी दिक्कत आ रही थी इस एक्टिवा में, ये नई बेल्ट लाए हैं कि बेल्ट भी इसमें मोबिल के बीच का स्लिप हो गई थी, कट गई थी बहुत काफ़ी सारी। अब ये नई बेल्ट आई है रोलन की ओरिजिनल। ये बेल्ट को डालेंगे, अच्छा खासा लोड लगी गाड़ी को। देखते हैं ये धो के हमने बहुत बड़े तरीके से फिट करा, काफ़ी क्लीन कर रखा है। अब इसे लगा लेते हैं हल्की तरीके से, ये फिट कर रहे हैं हमने। अब इसको जो है क्लच असम्बली लगा लेते हैं इसकी, फिर इसकी बेल्ट डाल लेते हैं। बेल्ट डाले, क्लच असम्बली थोड़ी पीछे करके साउथ से, तो उसकी बेल्ट पीछे को लगाते हैं ताकि इसका बोल्ट जो है सही तरीके से टाइट हो जाए इसका बोल्ट, और कोई भी दिक्कत नहीं आए बोल्ट डालने टाइट होने में। ये इसकी प्लेट है, प्लेट लगा लेते हैं और बेल्ट को पीछे को कर लेते हैं ताकि ये प्लेट पूरी बैठ सके। और इसकी जो गलारी है वो गलारी लग जाए और इसका नेट है जो नेट पूरी तरीके से बैठ जाए इसमें। इसको हमने ये पीछे बेल्ट कर ली, इसके नेट टाइट कर देते हैं वो फर्स्ट क्लास। और इसका ये असम्बली का नेट है, इस असम्बली के नेट को भी टाइट कर लेते हैं सही तरीके से। ये ढीला रहेगा तो इसमें से आवाज़ आएगी, कट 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 किस तरीके से आवाज़ आती है। तो बहुत बढ़िया तरीके से बोल्ट को टाइट करते हैं। ये नट खुला नहीं और इसमें तो कोई आवाज़ नहीं आई किसी भी तरीके की। इसका एक कवर हम फिट कर लेते हैं। कवर बहुत अच्छी तरीके से हमने धोया सफाई करी थी इसकी, इसमें काफ़ी मोबिल भरा हुआ निकला था। प्रेशर पर धुलवा के पेट्रोल से जब इसे लगा रहे हैं इसे, इसके पेच कस लेते हैं सारे। अब इसकी इतनी बेहतरीन साउंड नई की तरह इसमें साउंड हो गई थी गाड़ी की, और इतने परेशान हो रहे थे कि लोड पे नहीं चढ़ रही, पुल पे नहीं चढ़ रही, दो जनों को बैठा के नहीं चल रही बिल्कुल भी। इसमें सामान हो रही है, मैं सामान डाला तब बिल्कुल साउंड बन गई ओरिजिनल की तरह। और एक्सीलेटर खींचते ही गाड़ी उठ रही है घोड़े की तरह, चीते की तरह चल रही है गाड़ी। नई गाड़ी फेल कर दी इसने बिल्कुल। अभी से जो पूरी तरीके से इसके बोल्ट टाइट नहीं ले रही, लोड नहीं ले रही, पता नहीं क्या हो गया क्या नहीं हो गया। जब खोल कर देखी तो सारा मोबिल इंजन की सील तक की कटी निकली, क्रैंक की सील भी नहीं